हेलो एवरीवन, वेलकम यू टू आवर चैनल 10 Feet Trio। और आज हम क्या करने वाले हैं, इतना सारा पानी पूरी है और आप लोग देख ही सकते हैं। तो आज क्या करेंगे हम लोग, उसका चैलेंज। तो आर यू रेडी? या ऑफ कोर्स। ओके, अभी पहले हम इसमें वो आलू डाल के रेडी कर लेंगे, उसके बाद चैलेंज करेंगे, टाइमर रख देंगे। हाँ, तो उसका रूल क्या है, रूल सोच लेते हैं थोड़ा। पहले हम लोग क्या करेंगे, 10 सेकेंड और 15 सेकेंड का वो रखेंगे और उसके बाद 10 सेकंड में कौन कितना हाँ खा सकता है। हाँ, जो ज्यादा खाया वो जीतेगा और जो हारा उसके लिए पानी से मुझे क्यों बोल रहे हो? नहीं, सबको बोल रहे हैं। सबको मैं भी हार सकती हूँ। पहले हम लोग आलू डाल लेते हैं इधर। हाँ, रेडी कर लेते हैं। I will take with my hand. Okay? मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी हम लोगों ने पूरा आलू पूरी बना लिया है, तो अभी हम लोग 1 मिनट का टाइमर लगाएंगे और उस 1 मिनट में जो जितना खा सके, मतलब जो ज़्यादा खा सके वो विनर बनेगा और जो कम खा सके वो लूजर, और लूजर के लिए पनिशमेंट होगा। आप लोगों को बाद में पता चलेगा। पहले हम शुरू करते हैं। हमारा टाइमर भी है यहाँ पे, तो टाइमर को रीसेट करके अभी आप लोगों को स्टार्ट कर स्क्रीन देते पे दिख हैं। जाएगा और हाँ, वहाँ पे टाइमर दिखेगा, तो टाइमर यू विल स्टार्ट। ओके, 1 2 3 गो। हो गया। अभी मयूरी फिर लेके खाएगी, उसको फिर नहीं आता। अभी बाकी है, लेकिन वीडियो अभी भी चल रहा है क्या? हाँ, तो फिर लेके एक खाएंगे, पूरा मीठा लेके देखेंगे ना, मीठा लेके खाऊंगी पूरा। थोड़ा नमक कम हो गया ना? मुझे भी पता नहीं चला। साइड वर्क मीठा दीजिए। ये थोड़ा मीठा मीठा आस-पास देखे। हम लोग ना डर रहे थे, लाइक इतना पानी पूरी खा के पेट वेट खराब हो, इसलिए हम लोग मिठाई भी लेके आए। बट अभी तो ऐसा लग रहा है क्या खाया नहीं खाया, पानी है क्या? पानी तो मत फील नहीं आया। सही है। तो आप लोगों ने देख ही लिया पानी पूरी चैलेंज, और इसका विनर है मिस परी, पापा की परी। तो वो अभी डिसाइड करेगी कि हम लोगों का पनिशमेंट क्या होगा। आप लोगों के लिए तुम्हारे लिए भी सीक्रेट रहेगा। ये देख लीजिए। सबसे पहले हम सेकंड विनर को, सेकंड विनर बोल रहे तो नहीं चाहिए पनिशमेंट। नहीं, विनर तो विनर होता है, सेकंड विनर का काम ही है नो। और जो लूजर, उसके लिए एक बड़ा प्याज अभी इसको खत्म करना है। आज पहली बार प्याज काट के नहीं, देख के पानी आ रहा है। अभी खा लो, खत्म करना पड़ेगा। खाओ। ओके, लेट्स स्टार्ट। कितना पोस्ट देने के स्टाइल दे रही है। I like प्याज, but not like this. ना थोड़ा
थोड़ा ना इससे तो देखिए अच्छा हम लोग फर्स्ट फर्स्ट पानी पूरी खा लेते हैं। ये इतना फर्स्ट खा रहे हो ना मुझे ये तो देखो ये मुकर मुकर दबा रही है। ini berat ini तो बोलो नाक धुरছে खाओ खत्म करो। नाक जल रहा है अभी नाक जल रहा है तुम्हारा? हाँ। नाक जल रहा है। नाक भी उसका वो हो रहा है पानी पानी तुम क्या उसको रेट खत्म करो। मुझे काम करते हैं इम्पोर्टेंट काम। क्या लगा तुमको एक्चुअली थोड़ा बता दो बाद में पानी चाहिए। तो गाइस इन दोनों को देख लीजिए। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बोल दीजिए कि आगे अगर हम लोग कोई चैलेंज करें तो उसका पनिशमेंट क्या क्या होगा। मैं नहीं खेल रही वो खत्म ये वाला नहीं खा सकते हो गया ना? ये तो तो गाइस आप लोगों को अगर हम लोग अगर हम लोग ऐसा दूर बोए गोइंग से एक मिनट का मूड एक मिनट का साइलेंस फॉर अस आज सब्जी में प्याज नहीं होगा। प्याज खाने छोड़ेंगे हाँ सब्जी में प्याज नहीं होगा। हम लोग जम कर देंगे सब्जी खाते हाँ। मिस हो जाएगा फिर तो गाइस आप लोगों को अगर हम लोगों का वीडियो अच्छा लगा तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब और इतना सारा प्याज खाया तो थोड़ा रहम खा के हाँ। सब्सक्राइब का बटन और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए प्लीज बाय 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 बाय। इतना जोश एक्सप्रेस हम लोग खाने का एक्सप्रेस हाँ और साइड में भी एक्सप्रेस तो चलिए पहले हम लोग आलू जाते हैं अंदर। हम लोग खा लेंगे चलो शुरू करें हम लोगों ने हाथ धो के मैं नहीं तो सॉरी अभी मैं कॉल करके आई मैं धोना एडवांस बोले ये मेरा वीडियो का प्रॉब्लम है बहुत होता है ये थोड़ा अच्छा हुआ है खाना नहीं मैं कॉल बोल के सब खा लूंगा